क्या आपने कभी खून की बारिश के बारे में सुना है? यह घटना केरल के इडुक्की जिले में होती है, जो कि एक रोचक बिंदु है। इसका दिलचस्प हिस्सा यह है कि यह घटना 1 किलोमीटर के क्षेत्र में होती है। इस क्षेत्र में वोल्केनिक मटेरियल मौजूद है, जिसके कारण बारिश का पानी लाल हो जाता है। यह किसी विशेष मटेरियल के कारण हो सकता है, जिससे पानी का रंग इस तरीके से बदल जाता है। इसे कुछ लोग रेन ऑफ ब्लड भी कहते हैं। हालांकि इसके बारे में सही जानकारी किसी के पास नहीं है। यदि आपको इस विषय में और जानकारी चाहिए तो आपको प्रमाणित और वैज्ञानिक स्रोतों का सहारा लेना चाहिए।